वालेकुम। फारूक भाई आरएफ चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्त आज हमारे पास है टाटा इंडिगो। इसका देख रहे हैं हीटर टाइमर है। ये कुछ इसका हीटर प्लग है जो चेंज हुआ, जैसे कि 3 हीटर प्लग है चेंज हुआ। इस पे फॉल्ट था, ये गाड़ी जो है सुबह सुबह स्टार्ट नहीं होता था और एक बार स्टार्ट होने के बाद ये गाड़ी बार बार स्टार्ट होता था। फिर हमने इसका हीटर प्लग चेंज किया। हालांकि 3 हीटर प्लग वीक था, इसको हम डायरेक्ट भी चेक करके देखें। आप डायरेक्ट चेक करने के लिए एगो वायर के माध्यम से आप चेक कर सकते हैं। इस तरह अगर आप लगाइएगा और एगो वायर दीजिएगा, ग्राउंडिंग में दीजिएगा तो आप उसको चेक कर सकते हैं। आपको हीटर प्लग चेक करने का वीडियो इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जाके देख सकते हैं। लेकिन चेंज करने के बाद भी फिर भी ठीक नहीं हुआ गाड़ी। फिर क्या किया, टाइमर चेंज किया। ये हीटर टाइमर है, इसे चेंज किया, इसका पुराना वाला है। फिर भी गाड़ी ठीक नहीं हुआ, सेम कंप्लेन। इसका हीटर का यहाँ फ्यूज वगैरह कुछ नहीं आता है। फिर मैंने इस पर ढूंढना स्टार्ट किया कि फॉल्ट किधर है। तब जा कर के मेरे को फॉल्ट मिला इधर का। इसमें ग्राइंडिंग सड़ गया था पूरा और वो ग्राइंडिंग काम नहीं कर रहा था। ये आप देख सकते हैं, आपको हम जूम करके दिखा देते हैं। ये डबल वायर इसका ग्राइंडिंग आता है, ये देख सकते हैं डबल वायर है। ये 2 वायर जो है इसका ग्राइंडिंग है, जो हीटर प्लग का काम करता है टाइमर का। ये ग्राउंडिंग बैटरी के यहाँ पे टाइट होता है। ये बैटरी का इसका चदरा देख सकते पूरा सड़ गया है। ये सड़ने के कारण जो है ना, ये अब टूट गया था। अब इसको हम डायरेक्ट यहाँ पे दे दिए ग्राउंडिंग। अच्छा, ये ग्राउंडिंग जो है आप बॉडी पे ही दीजिएगा। बॉडी का ग्राउंडिंग है बॉडी पे, बैटरी पे नहीं दीजिएगा, वरना फिर शॉर्ट हो सकता है, फ्यूज वगैरह आपका कट हो जाएगा। अब ये ग्राउंडिंग देने के बाद मेरा गाड़ी एकदम परफेक्ट काम कर रहा है, बराबर स्टार्ट हो रहा है। आपको हम स्टार्ट करके भी दिखा रहे हैं। ये देख सकते हैं, यहाँ पे इसका हीटर प्लग लाइट आता है। ये लाइट चला गया। फिर से आपको की ऑन करके दिखा देते हैं। देखिए ये हीटर प्लग लाइट है। अगर आपका हीटर प्लग ख़राब भी हो जाता है, टाइमर भी ख़राब होता है, फिर भी ये लाइट आता है। ऐसा नहीं जो नहीं आएगा, लाइट आएगा। अब हम गाड़ी को करते हैं स्टार्ट। देखिए एक सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा, एक सेल्फ में गाड़ी स्टार्ट। बैटरी पोल लगाना, थोड़ा बैटरी पोल टाइट करो। इसका बैटरी पोल लूज था, इसलिए इग्निशन देख सकते हैं चला गया। मैं इसका बैटरी पोल टाइट किया, देख सकते हैं मेरा गाड़ी स्टार्ट हो गया एक सेल्फ में। तो मैं यही बताना चाहता हूँ दोस्तों इस वीडियो में, जो अगर आपको लगता है जो मेरा हीटर प्लग चला गया था, हीटर प्लग को डायरेक्ट चेक करें। डायरेक्ट चेक करने का वीडियो आपको मिल जाएगा इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में, आप जा कर के देख सकते हैं। उसके बाद टाइमर चेंज करने से पहले आप ग्राउंडिंग वगैरह पूरा सब चेक कर ले, जो इसका कहीं टूटा हुआ तो नहीं है। और इसका एक यही ग्राउंडिंग आता है, इसको चेक कर ले, तब जा कर के इसका टाइमर चेंज करें। अगर वो सब भी ठीक है तो टाइमर ख़राब है, ठीक है। और यहाँ पे आप डायरेक्ट 12 वोल्टेज करंट भी चेक कर सकते हैं। अगर आपका टाइमर ठीक रहेगा तो 12 वोल्टेज करंट सप्लाई करेगा। आपको चेक करके हम दिखा देंगे, उसका भी वीडियो इसी चैनल के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप जा कर के देख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, फिर मिलते हैं दूसरा वीडियो के साथ। तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक। थैंक यू वेरी मच। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लेना।